गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आप सबका एक नवी वीडियो में। तो इस वक्त हम हैं लद्दाख की राजधानी लेह में। सुबह के 10:21 हो रहे हैं और हम इस वक्त इंडियन आर्मी के कैंप सबसे कोल्डेस्ट एरिया द्रास, वहाँ से हमें इंडियन आर्मी पिक कर रही है। मैं वहाँ भी, उसके बाद कारगिल में भी, हर जगह इंडियन आर्मी के कैंप में ही रह रहा हूँ। यहाँ पे एक रिस्ट्रिक्शन है, फ़ोटो वीडियो नहीं बनाना है। ये तो मैं रूम के अंदर बना रहा हूँ, कैंपस में आप वीडियो या फ़ोटो नहीं ले सकते, ना बना सकते। तो ये रिस्ट्रिक्शन है, इसलिए मैं सीधा आपको लेके बजा रहा हूँ। कहाँ से बिहार में? गया। आप कहाँ से? महाराष्ट्र। अच्छा, आप? मैं कर्नाटक। ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ. ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರೇನು? ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಚಿನ್ಮಯ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ನಾನು ರೈಡರ್ ಚಿನ್ಮಯ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ನನ್ನ ಚಾನಲ್ ಇದೆ. मेरा चैनल है राइडर चिन्मय ब्लॉग्स बोल के. ओके, अब कहाँ से राइड किए हैं शुरू? मैं महाराष्ट्र मुरुड जंजीरा से राइड किया हूँ। मेरा चैनल है द यूरोप राइडर। और बोलो भारत माता की जय। 6 महीने हो गए, 99% इंडिया फिनिश। बस कल मुझे सियाचिन ग्लेशियर पहुँचना है, तो कल हमारा 100% भारत ख़त्म हो गया। ये फ्रेंड है आर्मी। अच्छा, कहाँ से? ये देन सूडान। ओके, हाँ, ओके। ही इज इंडियन आर्मी। साउथ सूडान, हाँ हाँ, इज अ डिफरेंट कंट्री। स्वागत है आप सबका शांति स्तूपा लेह, लद्दाख की राजधानी। यहाँ पे हैंडीकैप को कोई शुल्क नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। बाकी जो नॉर्मल लोग हैं उनके लिए 30 रुपया है। सबसे पहले आपको अगर प्यास लगे तो वाटर एटीएम यहाँ लगा हुआ है। चढ़ जा मेरे भाई, चढ़ जा, इज्जत का। ऐसी 4 बैटरी भी आपको डाउन हो जाएगी तुरंत, इतनी ज़बरदस्त हो चाहिए। तो यहाँ पर जब भी आना तो एक्स्ट्रा बैटरी लेके आना है, वरना फुल चार्ज करके आना। चढ़ने में हालत खराब हो गया। क्या है यार, कोई नहीं, 7000 किलोमीटर चढ़ के आए तो इतना और चढ़ लेते हैं। तो करीब 18 सीढ़ी मैं चढ़ चुका हूँ। देख रहे हो ना, धनु वहाँ खड़ी है और यहाँ से पूरा शहर लद्दाख की राजधानी दिखाई दे रही है। सांस लेने में दिक्कत हो रही है यार, थोड़ी सी। जब आप जितनी ऊंचाई पर जाओगे सांस लेने में दिक्कत होगी। बेहतर है कि ऑक्सीजन लेके आना, अदरवाइज ऐसे तो मैं सलाह नहीं दूंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा हट्टा कट्टा हूँ, मुझे कुछ होगा नहीं। एक तो सीढ़ी गर्म है, ऊपर से सांस को लंबा लेना पड़ रहा है। थैंक यू सर। सच में ऊपर आने में बहुत हालत खराब है, सांस फूल रहा है यार ऊपर चढ़ने में। ये लास्ट पॉइंट है, यहाँ पे बहुत सारे फैमिली। दूसरी बात, मुझे कुछ भी बोलने में अजीब लग रहा है। बोल कुछ रहा हूँ, कुछ भी निकल जा रहा है मुँह से, माफ़ करना। ये वर्ड्स नहीं निकल रहे क्योंकि सांस लेने में दिक्कत हो रही है। यहाँ पे इसका परिक्रमा करना पड़ेगा मुझे शायद। ये वाला हमारे बिहार में भी है, राजगीर में और बोधगया में। तो अगर आप लोग बिहार से नहीं हैं तो बिहार भी आके देख सकते हैं स्तूपा। वहाँ पे सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी, वो भी पहाड़ पे ही है, लेकिन वहाँ पे ऑक्सीजन बहुत है। भाई अभी 5 मिनट के लिए सिर्फ ऊपर चढ़ा और ऐसा लगा कि मुझे अब एम्बुलेंस की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने अभी तक कहीं भी हिम्मत नहीं हारा, लेकिन यहाँ चढ़ने के बाद लगा कि फेल हो जाऊँगा। अभी ये मुझे यहाँ पे पता चल रहा है पेड़ की कीमत क्या होती है। इसलिए कहते हैं भाई पेड़ लगाया करो आसपास। लद्दाख की राजधानी लेह में बिल्कुल पेड़ नहीं है, और जितनी ऊंचाई पर जाओगे सांस की तकलीफ़ें होंगी। अभी मैं इसके ऊपर गया, पूरा ये फूलने लगा मेरा सांस। अगर मैं 5 मिनट और वहाँ पर रह जाता तो शायद। इंजीनियर हूँ मैं खुद। जब कोई प्लान डिज़ाइन करते हैं हम लोग, तो अगर यूएस का होता है तो हम लोग गाइडलाइन फॉलो करते हैं कि वहाँ पर ज़रूरी है, बिल्कुल स्ट्रिक्ट गाइडलाइन है। अगर आपने फर्स्ट फ्लोर दिया है या फर्स्ट फ्लोर से ज़्यादा दिया है तो आपको लिफ्ट चाहिए, और नहीं दिया है तो आपको ऑफिस जो है वो ग्राउंड फ्लोर पे बनाने पड़ेंगे विथ रैंप एंड ऑल। तो ये सारी चीज़ें यूएस में है तो इंडिया में भी हो सकती है। हम लोग हसन भाई से जानते हैं कि हसन भाई
झूले जिले यार तुम कोई और आए आ जाओ सब। हम आ चुके हैं जामिया मस्जिद, लद्दाख की सबसे बड़ी मस्जिद है ये। यहाँ पे मिला है छोटे छोटे लद्दाखी बॉयज़ एंड लद्दाखी गर्ल्स। लेकिन एक चीज़ है यहाँ पे नोटिस करो, यहाँ लोग शर्माते बहुत है। यू आर गुड बॉय। नाम क्या है? दाऊद इब्राहिम। शी इज योर सिस्टर? कज़न ओके। देख रहे हैं वो लद्दाख भी जरूर आए। बोध गए कैसा लगा? बहुत अच्छा। यहाँ पे सस्ते में सामान भी मिलता है। मैं रिफ्यूजी मार्केट, रिफ्यूजी इन द सेंस कि वो लोग बाहर से आके यहाँ पे, अब तो आप यहाँ के सिटीजन हो गए होंगे। हम है तो हम सिटीजन ही है, हम हिमाचल में रहते हैं। अच्छा हम वहाँ से यहाँ आए। ओह अच्छा ठीक है। खैर मैं उम्मीद करता हूँ कि तिब्बत एक दिन आज़ाद होगा। सब जुल्म का खात्मा होता है, उसका भी होगा। लद्दाख का कुछ स्पेशल चीज़ टेस्ट करता हूँ। अच्छा वाला दीजिए। अच्छा वाला है ये, अच्छा वाला है। क्या नाम है इसका? कुर्बानी। अच्छा समझ गया। इसकी कीमत क्या है? अच्छा वो जो मुझे नींबू में दिया था वो कुर्बानी ही था। अब मैं उसे कुछ और समझ के फेंक दिया। उसने मुझे आधा किलो खरीद के दिया था। अब मुझे अच्छा लग रहा है। इस तरह का मार्केट मैंने पूरे भारत में सिर्फ 2 जगह देखा, एक कोझिकोड में और दूसरा यहाँ मस्जिद का इलाका। तो इस तरह का मार्केट मुझे लगता है कि शायद हर जगह होने चाहिए। फाइनली गाइस आ गए हम रूम के अंदर। हाँ मैं इंडियन आर्मी के कैंप में रह रहा हूँ। जैसे मैं आया वैसे ही यहाँ पे चाय और बिस्कुट आ चुकी है। इस वक्त शाम के 7:30 बज रहा। 7:30 बजे शाम में भी यहाँ पे बिल्कुल 4 बजे की तरह धूप निकला हुआ है।